डेड हो जा रही थी बार बार, तो मैंने इसको दोबारा से अभी स्टार्ट किया है। अभी इसकी चेन एडजस्ट करूँगा मैं, क्योंकि यार तुम लोग देखो तो यार ये बड़ी ढीली हो गई है। है कि नहीं ढीली? अरे भाई टाइट है, ढीली नहीं है, बहुत टाइट है वो। यार इसे खींचने भी लग गई। ये करेंगे, क्लीन करेंगे और अपना थोड़ा सा एडजस्ट तो करनी है। बस अगर ये निकाल दूँ यार, ये मुझे नहीं अच्छा लग रहा। तो यहाँ से भी खोलना पड़ेगा, यहाँ से अगर खोलना ही नहीं समझ में आ रहा, मडगाड़ में लगा हुआ है यार ये। कुछ तो इसका जुगाड़ बनाना पड़ेगा। एनीवे हमारा 4 हो गया, 2 मिनट और लाऊंगा, इसको स्टार्ट रखूँगा, उसके बाद बंद करूँगा गाड़ी। तो अब लोग अपना पहिया जो है ना वो ढीला कर लेते हैं। ढीले में सब सही काम कर रहा है। ये फ्यूज़ बॉक्स होता है मेन। अच्छा हाँ, एक मजे की चीज़ आपको बताता हूँ। ये है अपना फ्यूज़ बॉक्स, ठीक है। ये वाला जो होता है ये होता है मेन फ्यूज़ होता है ये। अगर ये 25 वाला चला गया आपका कोई भी एक, ठीक है, 15 वाला निकाल के यहाँ लगा दो। लाइटिंग सिस्टम का है ये, देख रहे हो आप, यहाँ पे लिखा हुआ है। ये चार्जिंग का है। आपको कैमरा मैन को दिख रहा है कि नहीं? हाँ जी, ठीक है। ये लाइट सिस्टम का है, सबसे पहला वाला 25। सॉरी नहीं, ये दूसरे नंबर वाला। ये वाला तो चार्जिंग का होता है, हाँ ये चार्जिंग का रहेगा। फिर ये आगा 25 वाला जो है ये मेन फ्यूज़ है। ये वाला फ्यूज़ आपका चला जाता है अक्सर, अगर आपने उसे लाइट लगाई है, कुछ किया, मेरा निकल गया था। मैंने क्या किया, इसकी ये मैंने यहाँ का ये 10 नंबर वाला हॉर्न वाला निकाल लिया, पीछे से दूसरा 15 के बाद ये 10 जो लगा हुआ छोटा वाला ये निकाल के यहाँ लगा दिया। तो उससे क्या हुआ, एक तो मेरी गाड़ी सेफ़ हो गई कि 10 एम्पेयर ही जाएगा, ठीक है। प्लस ये फ़ायदा रहा कि भाई इसे काम चला दिया, फिर जाके मैंने 25 एम्पेयर का अपना दोबारा फ्यूज़ लिया और लगा के इसे चला दिया। ये हुआ था भाई मेरी गाड़ी में एक बार। अब ये भी कर सकते हो। ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स तो मैं देता ही रहूँगा आपको। ब्रेक भाई, इसको खुला नहीं देख रहे हो, जंग लगी भाई, ये टूट गया यार। बड़ी घटिया क्वालिटी देते हैं रॉयल एनफील्ड वाले। इसका एक्सटेंडेड स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पता नहीं होनी चाहिए, ALM की ज़रूरत पड़ेगी हमको। आपकी गाड़ी का भी एग्जॉस्ट का साउंड ऐसा ही है क्या, मुझे बताइएगा। दिस इज़ माई मीडियोर 350। हाँ भाई, कई लोग पूछ रहे थे इसका कैसा रिव्यू है। मैं इसमें तो मैं बैठ के दिखा दूँगा आपको। ये लोग मैं बैठ गया, ये रहे मेरे 2 रुपये हवा में। कोई दिक्कत नहीं होती। भाई मैं पहले मतलब जो कर रहा हूँ सच नहीं है, ट्रक चलाता था तो वाइप जब पंचर होता था ना तो मुझे ऐसे करना पड़ता था।
हो गया ढीला, अब ये खुल जाएगा। इसीलिए मैं साला इससे कभी नहीं खोलता हूँ, एडजस्ट ही नहीं होता कभी। मेरा ही सेंसर इतना अंदर दबा हुआ है कि आप लोग का भी तो दबा हुआ है। इसको ढीला किया एलन के लिए, इसको ढीला ठीक है। अगर कभी आपकी गाड़ी मतलब बंद पड़ी हुई है ना, तो ये चीज़ याद रखिएगा, बैटरी अगर उसकी ड्रेन हो चुकी है, काफ़ी आपको दिक्कत हो रही है, तो ये काम का हमेशा याद रखना कि इसको पहले इग्निशन को ऑन पे छोड़िएगा। इसको ऑन पे छोड़ा है, ठीक है, ऑन होते ही फ्यूल जाएगा, उसी टाइम पे आपको स्टार्ट कर देंगे। टाइम देना है गाड़ी को कि वो पूरा मीटर घुमाए और बैटरी ड्रेन करे, उतने करंट हम लोग को वेस्ट नहीं करने हैं। ऑन किया, और इसको खींचे रहिएगा जब तक स्टार्ट ना हो, ये खींचे रहिएगा। हाँ, लेकिन इतना मत खींचेगा कि बैटरी डेड हो जाए, कि धक्का मारना भी स्टार्ट ना हो रही। अब हम लोग क्या करना है, ये ट्रिक होती है, छोड़ दो, नहीं अपने आप एडजस्ट कर लेगा, बिल्कुल लूज, छोड़ दो उसको, उसके हिसाब से चलने दो 2 मिनट के लिए, हो जाए वापस निकल दो, निकल करके छोड़ दो, पहिया फ्री है बिल्कुल। अब आपको इसका फ्री प्ले चेक करना है, कितना फ्री प्ले है। तो भाई साहब बात ये है कि इसकी एक मार्किंग जो होती है, ये एक खाना जो है इसका, ये एक ब्लॉक, दिस इज फॉर 5 mm, ओके। 25 से 30, 25 to 30 हमें रखना है। यहाँ से हमको चाहिए इसका 25 तक आना चाहिए। 1 2 3 4 5 ब्लॉक है, 5 into 5 25, इसके ऊपर चाहिए हमको। अभी इसको थोड़ा टाइट करें, वाले को एडजस्ट कर देते हैं इसी के हिसाब से। रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, ये है यहाँ पे जॉइन है, तो मैं यहाँ से देखता हूँ कितना जा रहा है, ऊपर 25 के ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब मैं पूरा रोटेशन कराऊंगा इसको, आ गया भाई साहब। एक बार फिर से आपको ये ज़रूरत है, आप बताइए। यहाँ से
नाचने लगी है तो इसको यहाँ पे फंसा दीजिए। इधर से निकल गया। ऐसे। भाई ये होता है बेस्ट लूप चेन के लिए, इससे बेहतर कुछ नहीं है। गियर ऑयल और मशीन ऑयल 90 बेस्ट है। घर पे मम्मी अगर सिलाई करती हैं तो उनको बताओगा, उनसे मांगना, तेरे बस की नहीं बेटे। और इसमें है मशीन ऑयल।
तो गाइस मेरे पास था तो WD-40 भी, मैंने WD-40 क्यों नहीं डाला है, कोई और जो ये फैंसी वाले आते हैं चेन क्लीनर्स एंड ऑल क्यों नहीं दिए, क्यों वजह है, क्योंकि यार वो असली काम नहीं करते हैं। मशीन ऑयल बेस्ट है। सिलाई मशीन देखा है आपने कितना चलता है? अभी लोग मेरे को और ज्ञान देंगे, अरे सिलाई मशीन कि उसको तुम मुझसे कंपेयर कर रहे हो। हाँ गाना, हाँ तो भाई तू डालना। ये मेरा चेन का तीसरा सेट है, मुझे ना बताओ क्या करना है क्या नहीं, मैं करूँगा, तुम्हें समझ में आया करो, नहीं समझ में आया मत करो। भाई तुम लोग से यही कहूँगा लाइफ में, जो मन करे वो करो, जो मन में ना आए, जो तुम्हें लगे कि गलत हो रहा है मत करो। सामने तुम्हारे कहने पे मैं कुछ चेंज नहीं करूँगा, मेरे कहने पे तुम मत कुछ चेंज करो। दैट्स ऑल, साइनिंग ऑफ।